सूखी खांसी का आसान उपचार। दोस्तों, स्वस्थ जीवन में आपका स्वागत है। 2 लहसुन की कलियों को पीसकर ब्रेकफास्ट के 1 घंटे बाद गर्म पानी के साथ आपने सेवन करना है। 2 लहसुन की आपने कलियां लेनी है, जो 2 सिंपल कलियां लेकर आपने इसको यूज करना है। आधा चम्मच हल्दी को आधा चम्मच शहद में मिक्स करें। इसे धीरे धीरे आपने चाट कर लंच के बाद जो है इसका सेवन करना है। आप एक मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लें ताकि अच्छे से पेस्ट बन जाए, और इसका आपने लंच के बाद 1 घंटे बाद जो है सेवन करना है। ये भी आपको बहुत राहत देगा खांसी से। 10 ml अदरक के रस को 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच हल्के गर्म पानी में मिक्स करके रोज रात को सोने से पहले इसका आपने सेवन करना है। अदरक का रस, आप अदरक को जो है इसका रस निकाल लें और उसमें 1 चम्मच शहद मिक्स कर लें। अच्छे से मिक्स करके आप इसमें 1 चम्मच गर्म पानी का मिक्स करके रोज रात को सोने से पहले सेवन करें। गर्म पानी में सेंधा नमक डालकर गरारे करें दिन में 3 बार। सेंधा नमक मिले तो अच्छा है, नहीं मिलता है तो नॉर्मल सफेद नमक भी आप प्रयोग कर सकते हैं, पर सबसे अच्छा है कि सेंधा नमक जो है वो आपको मिल जाए। इस प्रयोग को 1 हफ्ते तक करें। अगर खांसी कम है तो, ज्यादा खांसी होने पे 3 हफ्ते तक आप इस प्रयोग को कर सकते हैं। तो ये सारे दिन का प्रयोग मैंने बता दिया है, सुबह से लेकर शाम तक का आप इसको प्रयोग करें। सूखी खांसी में बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स ये देता है। पानी हल्का गर्म पिए, दिन भर ठंडी चीजों का सेवन नहीं करें, दही वगैरह का सेवन नहीं करें। क्वेरीज के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। +91 7831 7980 हमारा नंबर है। कोई भी चीज शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें, उसकी सलाह के बाद ही जो है ये फॉलो करें। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। हमारा YouTube चैनल स्वस्थ जीवन जो है वो आप सब्सक्राइब करें। हमारे बाकी वीडियोस देखें, बहुत सारे वीडियोस हैं वेट लॉस के, तो बहुत ही अच्छे वीडियोस हैं, वो आप जरूर देखें। धन्यवाद।